Namaste, I'm Shubhi Mathur and I welcome you all to the Ikigai series of Let Us Talk. Ikigai, something with what we wake up to every morning, something which gives us a sense of fulfillment and accomplishment. Ikigai can be in any form and at any stage of our life. But the most important question, how do we arrive at our Ikigai? How do we explore our Ikigai? How do we know what is our Ikigai? In this series of Ikigai, we wish to help you in your journey to identify your Ikigai, to explore your Ikigai, to know your Ikigai. With this intention, we have curated this Ikigai series, which has speakers from all age groups and from different backgrounds, so that you can identify with them, you can relate to them, and get inspired from them. So in this series, we have speakers from different age group, and let us start with 60s. Today we have with us my aunt, who has always inspired me since childhood. One of the most efficient person I know. She's one of the most organized person I know. And she's a great chef. Remember the Pursue a Hobby talk, where the speaker shared how in her 60s, she started pursuing a hobby of playing a keyboard. And in this talk, let us hear from her, her journey, her passion of her hobby, turning it to be an Ikigai. So let us welcome Mrs. Deepa Mathur again on Let Us Talk. So let us welcome Mrs. Deepa Mathur again on Let Us Talk. Namaste, and I am happy that I am back again and back to which to be herself. So let me tell everyone that what inspired you to have you as our first guest for our Ikigai series. Few months back, I visited her and I was impressed, super impressed to see a big piano in her house. The place which was occupied by a keyboard had been taken over by a big piano. And then when she played the piano, it was magical. We all were spellbound. And more than that, I enjoyed seeing her playing it so passionately, so beautifully. It was a purchase which she had done for herself. It was not for her children, not for her grandchildren, but for herself. And then, while talking to her, I realized how passionate she had become about playing the piano, how it gave her so much happiness, how passionate she was. And then she told us that maybe this is her Ikigai. So let us talk with Mrs. Deepa Mathur and get motivated and inspired to start our journey to explore our Ikigai. So tell us, you have been a teacher. Aapne interior designing ka course bhi kara hai. You are such a great chef that so many of us have told you to have your own bakery. But I don't remember ki kabhi maine aapko keyboard ya piano bajate hue dekha. Suddenly in 60s, why did you start playing a keyboard? Shubhi, maine teaching bhi ki aur interior designing ka course bhi kiya. Lekin jab hum 30s aur 40s mein hote hain, us time pe hum log in sab cheezon ko aisa career dekhte hain. Tab usko and there's a difference between career and passion. वो धीरे धीरे ही समझ आता है वो धीरे धीरे समझ में आता है कि आपका पैशन क्या है और करियर लेकिन पर उस टाइम पे इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है कि उस उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा करने में हम लोग हमेशा भूल जाते हैं कि हमारी अपनी भी कोई हॉबी है या कुछ और भी कुछ करने के हो सकता है पर when I finish all responsibilities तब लगा कि इतना जो फ्री टाइम है इसको किसी अच्छी चीज में लगाना चाहिए और तब मैंने सोचना शुरू किया कि मैं क्या करूं लेकिन क्या करें ये एक दैट वाज अ बिग क्वेश्चन एंड नॉट ओनली फॉर यू कितने लोगों का यही क्वेश्चन होता है कि हम क्या करें सो मेनी पीपल मैसेज्ड मी कि तुम लोग कह रहे थे रीडिस्कवर रीएक्सप्लोर योरसेल्फ बट हम कहां से शुरू करें तो दैट्स व्हाट आई वांट यू टू कन्वे कि आपने कीबोर्ड का कैसे शुरू करा एक्चुअली कहता कि मेरे को म्यूजिक का शौक हमेशा से था और मैंने वोकल म्यूजिक सीखा भी है उसमें फोर्थ ईयर भी किया था लेकिन फिर वही बात आती कि बाकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज में हम सब कुछ भूल गए थे लेकिन एक्चुअली मेरे को इसकी इंस्पिरेशन मेरे ब्रदर से मिली
और वो उसने कीबोर्ड शुरू किया था, उसने कैसियो शुरू किया था सीखना आफ्टर रिटायरमेंट, एंड ही टोल्ड मी कि ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं ये मेंटल हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं. तो आई ऑल्सो थॉट कि चलो हम भी कुछ सीखते हैं, आई थॉट ऑफ दैट. उसके बाद एक कीबोर्ड लेकर एक कीबोर्ड सीखना शुरू किया और धीरे धीरे जैसे जैसे वो आता गया मेरा इंटरेस्ट भी बढ़ता गया एंड आई स्टार्टेड एंजॉयिंग इट. तो कीबोर्ड आपने यूट्यूब पे देख के शुरू करा या किसी ट्यूटर को बुलाया, कैसे शुरू करा सीखना? कैसियो सुन करके मेरे को इंटरेस्ट आया, फिर आकर के ट्यूटर ढूंढे, फिर एक टीचर मिले और फिर कीबोर्ड भी परचेज किया और उसके बाद सीखना शुरू किया. तो इनिशियली क्योंकि तभी भी इंस्ट्रूमेंटल कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं सीखा था तो थोड़ा सा टाइम तो लगा, लेकिन एक बार जब वो आने लग गया तब उसमें इंटरेस्ट अपने आप बढ़ने लगा और फिर लगता था कि कुछ और सीखो और नया सीखो. इट वॉज लाइक दैट. तो यू ऑल्सो वॉन्टेड टू एक्सप्लोर सम न्यू पार्ट अबाउट योर सेल्फ. ये एक ऐसी चीज थी जो आपने कभी पहले नहीं करी थी और आपने भी फर्स्ट टाइम अपने 60s में ये शुरू करा गया है ना? एग्जैक्टली बिल्कुल. पहले कभी सीखा नहीं था, पहले कोई भी इंस्ट्रूमेंट नहीं सीखा था, वो खाली वोकल ही सीखा था. लेकिन ये भी है कि जब एक बार सीखना शुरू किया तो आई फाउंड इट वेरी इंटरेस्टिंग और मे बी हमारा पैशन था इसलिए वो मेरे को इंटरेस्टिंग लगने लगा. तो कभी कभी होता है ना कि हमें एक्सटर्नल फैक्टर्स या कोई और चाहिए होता है रियलाइज कराने के लिए कि भाई हाँ इस चीज में लग जाओ और अच्छे से इसके पीछे करो, इसको परस्यू करो. हाँ मतलब ये होता है कि आपने कहीं कोई चीज देखी सुनी, आपको मोटिवेशन हुआ, आपने उसको स्टार्ट भी किया, बट देन इट डिपेंड्स ऑन यू कि आप उसमें कितना इंटरेस्ट ले रहे हो. Yes. अपना इंटरेस्ट भी एक मेन चीज है कि आपने इंटरेस्ट लिया तब तो आपको पता लगेगा ना कि आप इसको और आगे सीख सकते हो. और जैसे जब आप सोच रहे थे कि कुछ हॉबी शुरू करी जाए तो आपको वोकल शुरू करना या कुछ टीचिंग वापस शुरू करना, जैसे आजकल तो ऑनलाइन भी इतने ऑप्शंस हैं, वो क्लिक नहीं करा करने का? नहीं, जैसा मैंने बोला था कि टीचिंग उस टाइम में करी जरूर थी, काफी लंबे टाइम तक भी की थी, लेकिन दैट वाज जो भी समझो मतलब पैशन की हम वापस उस लाइन में वापस जाते हैं. और वोकल का भी संभव क्योंकि उसको ब्रदर को देखा है और उससे सब बात करी सुना तो मतलब एक क्लिक टू मी. जब आप कीबोर्ड सीख रहे थे और आपके सर भी आ रहे थे सिखाने और ये, तो पियानो के लिए किसने का पुश करा? आपके सर ने आपको पुश करा या आपको पियानो खरीदने का कैसे हुआ? बिकॉज दैट इज अ मेजर स्विच. इवन जो मैं देखती हूँ जो लोग सीखते हैं यहाँ पे लाइक सीनियर किड्स भी या बच्चे भी जो सीखते हैं तो पेरेंट्स को ना बड़ा वो रहता है कि हमने देखो पियानो दिलाया अपने बच्चे को, अब वो कीबोर्ड नहीं सीख रहा है, ही इज स्विच्ड ओवर टू पियानो. मतलब एक ना एक वो सेंस ऑफ होता है कि वी अराइव्ड, कि पियानो लिया है. तो आपको कैसे हुआ मैं अपने लिए पियानो खरीदूं? कीबोर्ड मैंने 2 साल तक सीखा और ड्यूरिंग लॉकडाउन उसमें भी हमने ऑनलाइन क्लासेस लिए थे. लेकिन कीबोर्ड में एक पर्टिकुलर स्टेज पे आकर के ना आप रुक जाते हो क्योंकि उसके आगे उसमें कुछ नहीं है. और पियानो काफी इधर से एक दो लोगों को सुना भी था, यूट्यूब पर भी हम देखते थे तो पियानो तो उसके साउंड और हर चीज डिफरेंट है, उसकी प्लेइंग टोटली डिफरेंट है. वो देख करके मन तो बहुत करता था लेकिन तब तक सोचा नहीं था कि पियानो भी लेंगे. पर फिर धीरे धीरे जब ये हुआ कि कीबोर्ड हो गया पूरा सीख लिया तो लगा कि अब कुछ आगे बढ़ने के लिए तो आपको कुछ तो करना है. तो तब फिर पियानो का वो आया और पियानो का एक्चुअली इसका पूरा क्रेडिट तो मेरे हस्बैंड को जाता है बिकॉज उनको लग रहा था कि मेरा पैशन है, मुझे अच्छा लग रहा है. पर एंड इट वॉज माई ड्रीम ऑल्सो, लेकिन कभी सोचा नहीं था कि पियानो भी परचेज करेंगे. बट देन ही सेड कि अगर तुम्हें शौक है, तुम्हारा पैशन है, तुम पियानो परचेज करो और आगे बढ़ो, रुकना क्यों है. That is so sweet कि he motivated you, he made you realize कि भाई follow your passion, follow your dream. कभी 5 साल पहले आपने सोचा भी नहीं होगा कि मैं पियानो के सामने बैठ के इतना ब्यूटिफुली I'll be playing it. तो कहते ना कि he must have also enjoyed seeing you playing. और एक घर में जो वो पॉजिटिविटी की एनवायरमेंट हो जाता है when you play, तो I'm sure he must have felt कि let her switch to the piano. हाँ ये फैक्ट है कि जब आप घर में कोई इंस्ट्रूमेंट बजता है उसकी जो वाइब्स घर में बहुत पॉजिटिव वाइब्स घर में फैलती हैं और अच्छा भी लगता है. तो वो तो एक चीज थी और पियानो की साउंड भी डिफरेंट है तो ठीक है, आता नहीं अभी उतना, आई एम जस्ट लर्निंग, लेकिन फिर भी उसमें हम दोनों ही एंजॉय कर रहे हैं. आई एम एंजॉइंग प्लेइंग एंड ही इज एंजॉइंग लिसनिंग.
दैट इज आल्सो इम्पोर्टेंट. ऐसा भी है. इनफैक्ट ऐसा भी नहीं, बच्चे भी हमारे अभी जब आए हुए थे तो रात को जब हम प्रैक्टिस करते थे तो उन लोगों को भी लगता था कि जहाँ जब इसकी साउंड आ रही है तो घर में कुछ पॉजिटिव वाइब्स आ रही है सारी, तो वो भी एक मोटिवेशन था कि बच्चे भी इस तरह की बात अगर आपको कर रहे हैं तो आप मोटिवेट होते हो कि हाँ आप कुछ अच्छा कर रहे हो. तो पियानो खरीदते वक्त कुछ हिचक थी, कुछ एप्रीहेंशन थे, इट इज एन इन्वेस्टमेंट, तो कुछ लग रहा था कि लें कि नहीं लें, कि शौक है, हॉबी है ये, तो क्यों इतना इसमें करना. ये अक्सर लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन आता है कि ठीक है, एंड स्पेशली फ्यू पीपल व्हेन दे इन्वेस्ट ऑन देमसेल्व्स दे रियली क्वेश्चन देमसेल्व्स कि जरूरी है क्या, क्या होगा इसका रिटर्न क्या है. मोस्टली जो एक टिपिकल मेंटालिटी होती है ना कि आगे जाके क्या होगा, बच्चे तो बाहर है, तो कैसे ये अप्रिहेंशन वगैरह कैसे हटे आपके. हाँ देखो, ये तो फैक्ट है कि जब पियानो लेने का सोचा था तब एक बार तो लगा था कि इतना इन्वेस्ट करें वो भी इस एज में, पर फिर सेकंड थॉट ये आया कि एज इज जस्ट अ नंबर. आपको शौक है आप अपना करिए पूरा. भाई अगर इन्वेस्टमेंट में जहाँ से सवाल आता है, हम लोग गोल्ड और डायमंड में भी इन्वेस्ट करते हैं तो उसको लेकर के हम लॉकर में रख देते हैं. अब पियानो का इन्वेस्टमेंट ऐसा इन्वेस्टमेंट है कि मतलब, और यू कैन से कि यू आर इन्वेस्टिंग something in your happiness. That is such a beautiful thought. Ki you're investing in your happiness. It's a self-care kind of thing. Kehte na hum khush to hum rakhe dusron ko khush. So yes, beautiful thought. Ki it is investing in your happiness and no better investment than investing in your happiness. तो धीरे धीरे ये जो हॉबी शुरू हुई थी कीबोर्ड की, ये इतनी डीप, इतनी पैशनेट हो गई कि आपको लगने लगा कि शायद यही मेरा पैशन है, यही मेरा इकीगाय है. राइट, ये भी फैक्ट है कि जब हमने कीबोर्ड लिया था तो आई नेवर थॉट ऑफ दिस कि आगे चल के इतना पैशन बन जाएगा और यू कैन से इट्स माय इकीगाय. लेकिन अब लगता है कि इस तरह से लगता है कि आपकी लाइफ को एक एम मिला है. अब मेरे को लगता है कि हाँ अभी आगे करना है, कुछ और करना है, अभी जब प्रैक्टिस में मिस्टेक्स हुई है उसको दूर करना है. तो दिस इज समथिंग विच इज कीपिंग यू ऑक्यूपाई ऑल द टाइम एंड दैट टू कि किसी आप आलतू फालतू चीजों में ऑक्यूपाई नहीं हो रहे हो. Yes. In the end, I would like to ask, what message do you have for our viewers? अंत में मैं यही कहूंगी कि हम सबका कुछ ना कुछ पैशन, कुछ ना कुछ इकिगाय होता जरूर है, बस हमें उसे पहचानने की जरूरत है कि कब और कैसे उसको ढूंढना है. Keep trying to find your ikigai. Somewhere you will find it. बच्चों और ग्रैंडचिल्ड्रन के साथ टाइम स्पेंड करने के साथ हमें अपने लिए भी कुछ ना कुछ टाइम तो निकालना ही चाहिए, क्योंकि हमारी हैप्पीनेस हमारे अपने हाथ में है. आपकी हैप्पीनेस की आपकी हेल्थ भी है और आपका इकिगाय भी है. तो ये मेरा मानना है कि कुछ ना कुछ जरूर सबका पैशन होता है, बस उसको ढूंढना है, ढूंढकर आगे बढ़ना है. वंडरफुल. आई एम श्योर इससे बहुत लोगों को इंस्पिरेशन मिली होगी, और कुछ नहीं तो एटलीस्ट एक सर्च शुरू करने की, अपने अंदर झांकने की, क्योंकि जब तक हम खुद से शुरू नहीं करेंगे कुछ नहीं होगा. Keep trying, keep exploring. This is life, and this path will only lead you to your ikigai. There is so much to learn, so much to explore. Ikigai can be in any form, and playing piano is just one of them. Thank you. Thank you so much, Shubhi, and thank you so much to the viewers. Thank you.